नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त रामदास। आज आप सबको खांसी की दवा बनाने की विधि बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम लोग एक कटोरी में लौंग, काली मिर्च ले लेते हैं, आप देख सकते हैं, और अदरक ले लेते हैं। अदरक को हम हीटर पे उसको अच्छी तरीके से भून लेते हैं, और तब तक में हम काली मिर्च और लौंग को बारीकी से कूट लेते हैं। कूट के उसको एक कटोरी में अलग रख लेंगे। तब तक इधर अदरक अपना भुना रहा है, इसको पलट लेते हैं। अच्छी तरीके से उसको भून लेना है। तब तक में हम लोग चीनी को कूट के उसका पाउडर बना लेते हैं। इधर चीनी का पाउडर बन चुका है। और हमारा अदरक भी अच्छे तरीके से पक गया है। उसका छिलका निकाल लेते हैं, और फिर उसे भी इसी में उखली में डाल के कूट लेते हैं। इसको अच्छी तरीके से कूटना है ताकि इसका पेस्ट जैसे बन जाए। देखिए बन गया। अब एक पैन में हम देसी घी 2 बड़े चम्मच में ले लेते हैं और उसको गर्म करते हैं। यह है तुलसी का पत्ता। घी अब गर्म होने जा रहा है। अब इसमें अदरक को हम डाल के, अदरक का पेस्ट डाल कर अच्छी तरीके से इसको भून लेते हैं। इसको चलाते रहेंगे ताकि चिपके ना। इसको आप धीमी आंच पर कम से कम 10 से 15 मिनट, 10 मिनट, कम से कम 10 मिनट भूजिए। फिर इसमें जब भूज जाए तो गुड़, इसमें 2 बड़े बड़े गुड़ पीस के, आपके पतंजलि का जो गुड़ आता है पिसा हुआ बारीक वाला, उसको डाल के आप इसको भूजिए अच्छे तरीके से। मैंने इसमें पतंजलि का गुड़ यूज किया है। जब ये गाढ़ा हो जाए, टाइट हो जाए, तो इसको उतार के दीजिए और चम्मच की सहायता से इसको निकाल के गोला गोला बना के ऐसे गोला गोला बना के चीनी के पाउडर में इसको लपेट लीजिए। ये आपकी गोली एक तैयार हो गई है। इसी तरीके से इसका हम छोटा छोटा गोली बना लेंगे। और आप देख सकते हैं कि हमारा कोली धीरे धीरे
तैयार होते जा रहा है और इससे खाने से अच्छा फ़ायदा होता है। थोड़ा भी अगर आपको खांसी आ रहा, बहुत ज़्यादा खांसी आ रहा है, तो इसको दिन में 3 टाइम खाइए, अच्छा रहेगा।